कैडबरी ने सही टाइम पे सही स्ट्रेटेजी से अपना बिजनेस बचा लिया। 2003 में कैडबरी की चॉकलेट्स में से कीड़े निकलने की बहुत सारी कंप्लेंट्स आई, जिससे लोगों को लगा कि कैडबरी सेफ्टी और हाइजीन स्टैंडर्ड्स में कॉम्प्रोमाइज कर रहा है। इस इवेंट की वजह से कैडबरी की सेल्स 30% गिर गई। पहली बार कैडबरी को अपने एडवर्टाइजमेंट तक बंद करने पड़े। जब कैडबरी ने इन्वेस्टिगेशन की तो पता चला कि प्रॉब्लम प्रोडक्शन में नहीं, स्टोरेज में है। और इसके बाद कैडबरी ने अपनी मार्केटिंग और सेल्स टीम दुकानदारों को अवेयर किया और इसे नाम दिया प्रोजेक्ट विश्वास। और अपनी ब्रांड इमेज को स्ट्रॉन्ग करने के लिए उन्होंने अमिताभ बच्चन को हायर किया और साथ में एडवांस पैकेजिंग टेक्नोलॉजी के लिए उन्होंने 150 मिलियन का खर्चा किया। और फिर क्या, विद इन 6 मंथ्स कैडबरी ने अपनी इमेज फिर से स्ट्रॉन्ग कर ली और उनकी ये क्राइसिस मैनेजमेंट आज एक बहुत फेमस केस स्टडी भी है। और इस तरह की और केस स्टडीज के लिए सब्सक्राइब टू द चैनल।